अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज 0 पॉइंट को शिकार पे जा रहे भाई। तिरंडे पे हो रहा देखो भाई, यहाँ पर शिकार तलडोर बेकार है। और ज़रा सेफ्टी का ख्याल रखो भाई। लोग यहाँ पानी में उतर के खेल रहे, घड़े कहीं भी रह सकते, सीधा अंदर चले जाते। दूर खड़ के खेलो अच्छा रहता। और बच्चों को भी लेके आ रहे तो भाई पानी से दूर रखो। क्या है, सेफ्टी फर्स्ट है।